अस्सलाम वालेकुम। स्मार्ट ऑर्गेनिक पोल्ट्री यूट्यूब चैनल पे वेलकम। अपने परिंदों के मच्छरों से मक्खियों से बचाव के लिए आज हम एक सिंपल सी तरकीब आपके लिए लेके आए हैं जो कि आप अपने घर में बहुत इजीली बना सकते हैं। हम में से अक्सर भाई मौसम जब गर्मियाँ आ जाती हैं तो उससे परेशान होते हैं कि उनको मक्खियाँ मच्छर हमारे चूज़ों को हमारे परिंदों को तंग करते हैं, उनको काटते हैं, उनके मुंह पे आँखों पे कलगी पे दाने बन जाते हैं, ज़ख्म बन जाते हैं। और दूसरा, एक जरासीम एक मुर्गी से दूसरी बर्ड को, एक बर्ड से दूसरे बर्ड को भी ट्रांसफ़र हो जाता है। तो उससे बचाव के लिए आप सफ़ेदे के पत्ते, आप ये देखिए सफ़ेदे के पत्ते इस्तेमाल करते हुए आप एक लिक्विड बना सकते हैं। इसके अंदर एक ख़ास ऑयल होता है जिसकी खुशबू की वजह कर आपके परिंदों से या आपने जहाँ पे भी स्प्रे किया होगा वहाँ से मक्खी मच्छर और इस तरह के दीगर कीड़े जो हैं वो उस खुशबू की वजह कर वहाँ से दूर रहेंगे और आपके परिंदे महफूज रहेंगे।